वेलकम टू माई चैनल सब्सक्राइब माई चैनल एंड लाइक माई ऑल वीडियोज तो आज हम आए एक नई डिश के साथ चने की दाल और चिकन जिसके लिए हमें सबसे पहले जरूरत है चने की दाल तो चने की दाल मैंने पहले से गीली करके रखी हुई थी एक दिन पहले गीली करके रखी हुई थी तो मैंने ले लिया है एक प्रेशर कुकर जिसमें मैंने डाला पानी और मैं अब इसमें ऐड करूँगी चने की दाल जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं तो अब मैंने इसमें डाल दिया है चने की दाल जो मैंने पहले से गीली करके रखी हुई थी रिजक को जया नहीं करना चाहिए जितनी भी मैंने दाल थी वो सारी इसके बीच में डाल दिया वीडियो को लास्ट तक देखें और अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को कर दें सब्सक्राइब और वीडियो कर दें लाइक तो मैंने चने की सारी दाल इसमें डाल दी और मैंने प्रेशर कुकर कर दिया बंद 20 मिनट्स के बाद मेरी दाल बहुत अच्छे तरीके से गल चुकी थी तो इसके लिए हमें जरूरत है लहसन एक प्याज एक टमाटर सब्ब मिर्च और ये देखें बहुत अच्छे से मेरी गली हुई चने की दाल है ठीक है और चिकन ये चीजें आपने ले लेनी है एक मैंने बर्तन ले लिया जिसमें सबसे पहले तो आप अपने बर्तन को साफ रखिए जो भी आप बर्तन यूज करें उसको लाजमी पहले धो लें या उसे एक दफा क्लीन कर लें तो मैंने अपनी जरूरत के मुताबिक डाल दिया इसमें ऑयल कुकिंग डाल दिया मैंने मैं अपने चूल्हे का चूल्हा ऑन कर लिया बड़ी मजेदार सी और एक नए तरीके से बहुत इजी तरीके से चने की दाल और चिकन बनने वाला है और बहुत ही यमी तो मैंने जो प्याज टमाटर सब्ज मिर्चें थी वो मैंने इस तरह का पेस्ट बना लिया ग्राइंड कर लिया ये देखिए कितना प्यारा मजेदार सा पेस्ट बन गया मेरा ऑयल हो चुका था गर्म तो मैंने सारा पेस्ट डाल दिया इसके बीच में अगर आप पेस्ट बना के खाना बनाते हैं तो खाने का जायका और ज्यादा अच्छा आता है एक दफा लाजमी ट्राई कीजिएगा तो ये देखिए मैंने गर्म ऑयल में सारा मसाला ऐड कर दिया था सारा मिक्सचर मैंने ऐड किया और मैं इसको अब मिक्स कर रही हूँ अच्छे तरीके से आपने इसको फ्राई होने देना है क्योंकि ये अच्छे तरीके से अगर फ्राई ना हुआ तो आपका खाना खाने का टेस्ट वो नहीं आएगा जो आप इधर स्क्रीन पर देख रहे हैं या जो हमने टेस्ट खाया है वो आपको टेस्ट नहीं मिलेगा इस वजह से अपने मसाले को बहुत अच्छे तरीके से करें फ्राई ये देखें मैं लगातार अपने मसाले को फ्राई कर रही हूँ उसमें लमचा हिला रही हूँ बार बार के बहुत अच्छे से ये फ्राई हो जाए आपने भी सेम टू सेम ऐसे ही करना है ये देखें अब मैं इसमें ऐड करूंगी लहसन अगर आपके पास लहसन नहीं है तो उसकी जगह आप एक चम्मच या दो चम्मच सिरका यूज कर सकते हैं अगर आपके पास लहसन है तो लहसुन का पेस्ट बनाकर आप इसमें डालें क्योंकि जो भी चिकन वाली चीज होती है मीट हो बीफ हो या चिकन हो उसमें लाजमी लहसन यूज करना चाहिए तो मैंने इसमें लहसन डाल लहसन डाल दिया और मैं इसको भी अच्छे तरीके से करूंगी फ्राई हल्का सा फ्राई होने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी चिकन जो मैंने अपना वॉश करके रखा हुआ था ये देखिए मैंने इसमें चिकन ऐड कर दिया सेम टू सेम आपने भी ये प्रोसीजर करना है कि लहसन जब हल्का सा फ्राई हो जाए तो आपने इसमें डाल देना है चिकन और फिर अच्छे से चमचा हिलाएं कि जितना मसाला है वो आपके गोश्त के साथ लग जाए मिक्स हो जाए ये कितनी प्यारी लुक आ रही है अब ये चिकन होगा फ्राई बहुत अच्छे से अपने चिकन करना है फ्राई क्योंकि चिकन का फ्राई होना बहुत लाजम, लाजमी बात है जरूरी होता है वरना खाना अच्छा नहीं बनता तो मैंने देखिए चिकन को मैं कर रही हूँ फ्राई इसको हम फ्राई होने देंगे थोड़ी देर के लिए अब इसमें हम डालेंगे मसाले जो हम घर के मसाले यूज करते हैं ये देखिए मैंने सबसे पहले हल्दी डाली है एक चम्मच आप हल्दी डाल दें एक चम्मच मैंने डाला है नमक, हंस जरूरत आप नमक और मिर्च डालें इसके बाद मैंने डाली है लाल मिर्च मैं यूज करती हूँ गरला मिर्च तो मैंने ये ऐड कर दी है ये देखे तो अब मैं इसको अच्छे तरीके से फ्राई करूंगी कि हमारे मसाले भी बहुत अच्छे तरीके से हो जाए मिक्स इसमें तो ये देखे कुछ इस तरह का आपका मसाला तैयार हो जाएगा तो आपने इसको अब करना है अच्छे से फ्राई कि हमारे चिकन के साथ साथ मसाला भी दोनों चीजें बहुत बेहतरीन तरीके से फ्राई हो जाएं ये देखें कितनी प्यारी लुक आ रही है और कितनी यमी लुक आ रही है अभी से ही अभी तो हमने इसमें दाल भी ऐड करनी है चिकन को आपने बहुत अच्छे से करना है फ्राई और बार बार चमचा हिला के चेक करते रहना है हर दो मिनट के बाद ये देखिए कितनी प्यारी लुक आ रही है कितना बेहतरीन तरीके से हमारा चिकन हो रहा है फ्राई वीडियो को लास्ट तक देखा करें ताकि आपको पता चले कैसे बनी है ये रेसिपी और हमारे चैनल को में कर दें सब्सक्राइब ताकि आने वाली तमाम वीडियो का भी नोटिफिकेशन आप तक आता रहे बेल आइकन को लाजमी प्रेस किया करें कि आपको नई नई रेसिपी बनाने का और देखने का मौका मिलता रहे तो हमारा चिकन बहुत अच्छे से हो गया फ्राई और मसाला भी हो गया था फ्राई तो अब हम इसमें डालेंगे अपने चने की दाल जो मैंने गला कर रखी हुई थी बहुत सॉफ्ट हो पड़ी थी तो मैंने इसमें ऐड कर दिया तो मैं इसको बहुत ही हल्के चम्मच से इसको हिलाऊंगी मिक्स करूंगी क्योंकि अगर